हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं बबीता फार्मासिस्ट आज आप लोगों को अमस्था के बारे में बताने वाली हूँ। अमस्था आंवले क्या होता है और किस बीमारी में इसका यूज कर सकते हैं हम, तो आइए जानते हैं। अमस्था आंवले को हम पुरानी खांसी हो गई, आपको बार बार सर्दी जुकाम हो जा रहा हो, आपको एलर्जी हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, फेफड़े से संबंधित कोई भी बीमारी हो, तो आप अमस्था आंवले को सुबह शाम एक एक चम्मच गर्म पानी के साथ लीजिए और तब तक लीजिए जब तक आप ठीक नहीं हो जाते हैं। ये हर एक मेडिकल शॉप पे इजीली हर एक जगह मिल जाएगी। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब